जो गाड़ी आनी चाहिए थी वो आ गई है। वेलकम एस्टन मार्टिन इन द हाउस गाइस। अभी बताऊंगा क्या क्या फीचर है इसके अंदर। मुझे भाई साहब लोगो देख लो। ये गाड़ी उस पे थी इलोन मस्क के पास। अरे यार एक और आदमी भी तो है जिसके पास है। अरे वो जेम्स बॉन्ड जेम्स बॉन्ड टाइगर श्रॉफ के पास भी है भाई। तो मेरे पास भी होने वाली है। ये जेम्स बॉन्ड के पास है। जेम्स बॉन्ड की गाड़ी है। बोलना अनलॉक करो। चाबी पास है। अरे बंदे हवाबाजी कर रहे हैं। अरे ऐसे खुलती है देख बिना कुछ करे। भाई एक बार अंदर से मेरी गाड़ी दिखाओ एक बार। आ रहा हूँ। इसको मत ही दिखाना भाई, क्यों गाड़ी की वो कर रहे हो बेइज्जती यार। तगड़ी है। इसका लोगो थोड़ा